नमस्कार। तो स्वागत है आपका पिग फार्मिंग के गहरे राज के चौथे एपिसोड में। आशा करते हैं आपको 3 एपिसोड अच्छे लगे होंगे। इस एपिसोड में हम जानेंगे कि पिग की डीवॉर्मिंग कब करनी चाहिए, किस उम्र की किस अवस्था में करनी चाहिए और कौन सी दवाई से करनी चाहिए और क्या उसके मेथड्स रहने वाले हैं। ये एपिसोड डेडिकेटेड है डीवॉर्मिंग को। तो चलिए शुरू करते हैं। राजकुमार जी, आपके फार्म पर आप डीवॉर्मिंग को कैसे मैनेज करते हैं और आपके तजुर्बे के अनुसार आपने डीवॉर्मिंग का जो पिछले 2.5 सालों में क्या प्रभाव देखा है, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, और कितने समय में करते हैं, कौन सी दवाई से करते हैं और मेथड क्या रखते हैं, वो आप बताएं। देखो जी, मैं एक दवा यूज करता हूँ अपने फार्म पे ना, आयुर्वेक्टिन साल्ट है। कंपनी का नाम तो क्या बताऊँ मैं, आयुर्वेक्टिन साल्ट है। जो आप फीड के अंदर अगर डीवॉर्मिंग करो ज़्यादा बेस्ट रहेगी। फीमेल्स की करो तो आप एक बार आप जैसे ही विनिंग करते हो, विनिंग करने के दूसरे दिन डीवॉर्मिंग कर दीजिए आप फीमेल की। आपकी फीमेल 3 से 5 दिन में 8 में आ जाएगी। सबसे बड़ा फ़ायदा ये। ठीक है। दूसरा, मैं छोटे बच्चों पिगलेट्स की जो आपने बताया था वो 9-10 दिन के अंदर वो डीवॉर्मिंग करनी, 1-1 ml की वो डीवॉर्मिंग करता हूँ। उसके बाद में विनिंग करने के बाद में एक बार और कर देता हूँ बस। ठीक है। उसके बाद में फैटनर तक नो टेंशन, कोई दिक्कत नहीं है। फीड खिला रहा हूँ, साफ़ सफाई रखता हूँ तो दिक्कत है। हाँ, कुछ एक बच्चे हैं जिनमें ये करने के बाद में भी कुछ लगता है कि हाँ भाई इनके पेट में वार्म हो सकते हैं या कुछ भी हो सकता है, तो उनके आप सेपरेटली कर दीजिए डीवॉर्मिंग। अब डीवॉर्मिंग का क्या मेथड रखते हैं, किस प्रकार से करते हैं? जैसे कि मान लो औसतन जैसे कि एक साव है, उसका वजन है 90 किलो या 100 किलो। देखो 100 kg की जो साव है, जो भी आप मेडिसिन लोगे, अब मैं बता दूं कि 5 ml गिरना है, क्या पता आप किस कंपनी की यूज़ कर रहे हो, तो उसमें वो 5 ml गिरे क्या लिखा होता है, उसके ऊपर पीछे लिखा रहता है केजी, कितने केजी पर आपको कितने ml, कितने बॉडी वेट पे आपको कितना ml देना है। कौन सी दवाई इस्तेमाल कर रहे हैं? मैं वीरबैक का ये हाईटेक की आती है आयुर्वेक्टिन। अभी है आपके पास? हाँ, है मेरे पास। अच्छा, ये आप आयुर्वेक्टिन आप इस्तेमाल करते हैं? जी बिल्कुल। सभी पशुओं पर ये इस्तेमाल कर रहे हैं? प्रेग्नेंट पर भी? प्रेग्नेंट पे भी ये, मतलब ये मान लो कि प्रेगनेंसी सेफ मेडिसिन है। हाँ ठीक है। ये आप कितने ml देते हैं? इसके ऊपर पीछे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका कितने में, 25 ml 100 kg बॉडी वेट पर। इस पर लिखा है 25 ml 100 kg बॉडी वेट पर। चलिए, इसके बाद में आप क्या देते हैं? इसके बाद में बच्चों को 2 दिन क्या बोलते हैं, लीवर 52 देता हूँ मैं। ठीक है। बाकी मादाओं को ज़रूरी नहीं है कि मैं देता हूँ मतलब हर बार, बाकी मेरा फॉर्मूला नहीं, बाकी आपको देना चाहिए क्योंकि ये मतलब बॉडी में जाता है, लीवर पे आपके इफेक्ट करता है, जहर है, तो देना चाहिए आपको ये। ठीक है। जैसे कि रूटीन आपने दवाई लीवर टॉनिक आप देते हैं, तो आप इसके अलावा लीवर टॉनिक आप इसके अलावा ना मेरी जो लीवर टॉनिक जो बोल दो, स्टार्टर फीड बोल दो या आपकी फीमेल्स की बोल दो है ना, या फैटनर की बोल दो, उनके अंदर मैं मतलब कि जो ये अपना लीवर टॉनिक नहीं, लीवर का पाउडर आता है एक, है ना, लीवर टॉनिक। हाँ, लीवर टॉनिक हो गया ना जी, तो वो भी डलवाता हूँ मैं फीड के। मतलब कि आपके फीड में बाय डिफ़ॉल्ट लीवर को मैनेज रखने के लिए ऑलरेडी दवाइयाँ होती हैं? बिल्कुल होती हैं जी, एक नहीं बहुत सारी, बाकी लीवर की स्पेशली डलवाता हूँ। इस आप जो है वो डीवॉर्मिंग से आपके फार्म पर क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं मोटे तौर पर? देखो मोटे तौर पे ये है कि आपके जो अगर जो फैटनिंग कर रहा है तो फैटनर अच्छा वेट गेन करेंगे, जल्दी बूम करेगा। हाँ, वेट गेन करेंगे। दूसरा, जो आपके बच्चे हैं फीमेल्स की, अगर आप टाइम पे डिलीवरी कर रहे हो तो बच्चे भी वेट गेन अच्छा करेंगे। फीमेल्स का अगर आप टाइम पे डीवॉर्मिंग कर रहे हो तो बच्चे अच्छे पूरे बच्चे देंगे, उनके हेल्दी रहेंगे तो दूध अच्छा उतारेंगे तो ऑफिशियली बच्चे अच्छे रहेंगे। ऑब्वियसली डीवॉर्मिंग एक अहम चीज़ है आपके फार्म में। बिल्कुल अहम चीज़ है जी। धन्यवाद।